फोन बज रहा है, इसको उठा लेना, कोई और उठा ले जाएगा इसको ना। फोन उठा ले फिर ना रोना, उठ गया जो भी उठाए उसको मैसेज मिल गया हो। फोन उठा ले फिर उठ ना जाएगा। आलू ले ले, टींडे ले ले, घिया ले ले, कद्दू ले ले, अदरक ले ले, तोरी ले ले, गाजर ले ले, मूली ले ले, शलगम ले ले, पालक ले ले, लहसुन ले ले, मेथी ले ले, गोभी ले ले, प्याज ले ले, चुकंदर ले ले, मूंगर ले ले, मटर ले ले, साग ले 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 ले। हेलो, उठा लो, फोन आया है। आपका फोन बज रहा है, टिडिंग टिडिंग बोल रहा है कब से। वो कुछ चिल्ला रहा है, उसको कुछ परेशानी हो रही है, उठा लो फोन। हेलो, फोन बज रहा है, उठा लो फोन को ना। रिसीव करते हैं, वो ग्रीन बटन को दबाते हैं। हेलो, फोन उठा ले, फोन। हेलो, फोन उठा ले। ओ हटा साम के खा खुजा, बत्ती बुझा, सोदा इंटिकला पिंटिकला, उठा फोन। कब से चिल्ला रहे हो, समझ नहीं पड़ती, बेजम घुसता नहीं है। तीनों बच गए। ये तीनों हरामजादों को गोली दे दे। हेलो देवी प्रसाद भाई, हेलो कबीराज भाई, हेलो बाबू राव भाई, हेलो देवी बाबू, देवी प्रसाद कबीराज उठा ले रे बाबा, देवी प्रसाद कबीर उतरे एक नंबर डाल कर। चालक किल को बोल रहे, चालक किल को बोल रहे, चालक किल को बोल रहे, चालक बोलेगा खोपड़ी में तेरे मेरे, चालक बोलेगा खोपड़ी में तेरे, चालक खोपड़ी को साले का। तो सिंपली दोस्तों, आप जिस भी रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में चले जाना है। देन यहाँ पे दोस्तों आपको जो लिंक मिल रही है उस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे उसे सिंपली आपको क्रोम के साथ या आप जो भी ब्राउजर यूज करते हैं उसके साथ जो ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको आई एम नॉट के रोबोट पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको जो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन शो हो रहा होगा तो उस पर यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। देन दोस्तों यहाँ पे आप जो अगले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको जो टाइमर देखने के लिए मिल रहा होगा तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ये 0 हो जाता है तो उसके यहाँ पे आपको नीचे जो प्लीज वेट का ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पे आपको जो गेट लिंक का ऑप्शन शो हो जाता है तो वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उस पर क्लिक कर दोगे एक पॉपअप यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको उस पॉपअप विंडो को जो क्लोज कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपके सामने जो डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो उस पर क्लिक कर देना और आपका डाउनलोड यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा।